वेलकम बैक डियर स्टूडेंट, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी स्टूडेंट, अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम अलीशा परवेज़ है और मैं MS का कोर्स कर रही हूँ और मेरा दूसरा टोप्रो टेस्ट है। जी, दूसरा टेस्ट है टोप्रो का। जी अलीशा, आपसे एक सवाल किया जाएगा कि फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहते हैं? चार्ल्स बैबेज। जी वेरी गुड, आप टाइपिंग करना स्टार्ट करें। वेरी गुड, आपका स्कोर 50 से कम है और 40 से ऊपर है। इस वजह से आप नंबर जो हैं आपके 25 में से 20 हैं। वेरी गुड।